आज हम जानेंगे कपालभाति के फायदे। सबसे पहला बेनिफिट है ये हमें सुस्ती और आलस से दूर रखता है। इसके अलावा कपालभाति से मेमोरी इम्प्रूव होती है, नर्वस सिस्टम बेहतर होता है, डाइजेशन अच्छा होता है, पूरा रेस्पिरेटरी सिस्टम क्लेंस हो जाता है जिससे लंग्स की कैपेसिटी बढ़ जाती है, मेंटल स्ट्रेस कम होता है, बॉडी का मेटाबॉलिज्म बढ़ता है जो वेट लॉस में एंड डायबिटीज़ में बेनिफिशियल है। इसके अलावा ब्लड प्योरीफाई करके चेहरे पर चमक लाता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।